हाय फ्रेंड्स, केम छो बधा। आज आपणे बटेकानी वेफर पाड़ीशुं। अहींया मैं 1 किलो लाल बटेका लीधा छे। हवे आपणे एनी छाल उतारीशुं। आपणे आवी रीतना बधा बटेकानी छाल उतारी लेशुं। हवे बधा बटेकानी छाल उतारी लीधी छे तो हवे आपणे आने डायरेक्ट तेलमां ज वेफर बनावीशुं। हवे आपणुं तेल सरस गरम थई गयुं छे तो आवी रीतना आपणे बधी एक एक बटेकानी वेफर पाड़ीशुं। गैसनी फ्लेम हाई राखवानी। गैसनी फ्लेम आपणे हाई राखीए एटले वेफर एकदम क्रिस्पी थाय। तमे जोई शको छो एकदम सरस वेफर आपणी तळाई रही छे। हवे आपणी वेफर तळाई गई छे। तमने अवाज संभळाई रह्यो छे। एकदम सरस क्रिस्पी वेफर थई गई छे। हवे आपणे आवी रीतना बधा बटेकानी वेफर पाड़ी लेशुं। हवे आपणे आना उपर थोड़ुं मीठुं एड करीशुं। हवे बधी वेफर आपणी तळाई गई छे। एकदम सरस एकदम क्रिस्पी वेफर आपणी बनी गई छे। तमे जोई शको छो। जो तमने मारी बटेकानी वेफर पसंद आई होय तो लाइक करजो, शेर करजो। नवा विडियो जोवा माटे मारी चेनल ने सब्सक्राइब करजो। बाय बाय गाइस।